ये है दुनिया का सबसे बड़ा हाथी, जिसके पैरों के सामने इंसान तो खिलौने लगते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। इससे भी बड़े हाथी आज भी जिंदा हैं। दरअसल दुनिया में पाए जाने वाले 3 तरह के हाथियों में अफ्रीकन सवाना हाथी सबसे बड़े होते हैं। इनकी ऊंचाई होती है लगभग 13 फीट और वजन 11,000 किलो से भी ज्यादा। और भाई ऑल ओवर सभी हाथियों का दिमाग इतना तेज होता है कि ये पुरानी बातें भी सालों तक याद रखते हैं। आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हो कि जब कोई शिकारी बच्चे के सामने उसकी माँ को मारा होता तो सालों बाद हाथी उसे पहचान कर उसका बदला भी लेता है। अबे ये क्या लॉजिक है भाई? इतना शांत दिखने वाला जानवर गुस्से में खुद तबाही बन जाता है। ये जानवर कभी भी किसी को बिना वजह नुकसान नहीं पहुंचाता, लेकिन अगर उसे छेड़ा तो ये पतलून भी गीली करवा देता है।